तो मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ एक यूजफुल रेमेडी, जिसके लिए हमें चाहिए होंगे 4 से 5 बादाम, 5 से 6 काली मिर्च। ये रेमेडी इतनी यूजफुल है, खांसी जुकाम और कफ को जड़ से खत्म कर देती है। इसमें 1 से 1.5 चम्मच शहद मिलाकर हमें 3 दिनों तक खाना है। खांसी जुकाम और कफ को जड़ से खत्म करना है। आप भी सोचेंगे कि ये रेमेडी हमें पहले क्यों नहीं मिली थी, और बच्चों को तो ये इतनी टेस्टी लगती है कि बच्चे तो आपसे बार बार मांग कर खाएंगे। तो मेरी वीडियो आपको कैसी लगी, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें।